بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ ملٹی برانڈ کے کلر، ٹھیک ہے۔ یہ میرے سب سے پہلے میں نے سٹارٹ کیا ہے اولیویا کے 9 نمبر سے، اس کی میں نے ویڈیو اپلوڈ کر دی ہوئی ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو جن کو گرے کوریج کا پرابلم ہے بہت زیادہ اور وہ کلر بھی مہنگے نہیں یوز کرنا جا رہے، تو وہ 9 نمبر ضرور یوز کریں۔ اس میں میں نے 4 نمبر ایڈ کیا تھا، وہ آپ میری ویڈیو میں دیکھ لیں، کیونکہ آج مجھے اس ایک ایک کلر پہ نہیں بتانا، مجھے آپ کو سارے کلروں کا بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 9 نمبر میں نے آپ کو دکھا دیا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس 8 نمبر، یہ والا کیوں اولیویا کا، ٹھیک ہے۔ یہ سستے کلر ہیں، اتنے زیادہ مہنگے نہیں ہیں، پھر بھی ان کے بھی ذرا کافی مہنگے ہو گئے ہیں۔ یہ برگنڈی کلر ہے، ٹھیک ہے۔ جو لوگ کلر یوز کرتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے برگنڈی کلر کس کو کہتے ہیں۔ یہ میں آپ کو ان کی پرائز چیک کرا دیتی ہوں، 136 ادھر لکھا ہوا ہے، لیکن ابھی ریسنٹلی ہم نے جو کلر منگوایا تھا تو وہ 270 میں آیا تھا، 270 میں، کیونکہ پرائزز اپ ڈاؤن ہوتی رہتی ہیں۔ تو آپ دیکھ لیجئے گا، ادھر بھی میں آپ کو یہ دیکھیے گا 237، ہر کلر پہ چینج پرائز لکھی ہوئی 237، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسی میں آ جاتا ہے یہ والا کلر، اس کی بھی پرائزز میں آپ کو چیک کراتی ہوں۔ دیکھیں اب ہر کلر پہ کس طرح انہوں نے پرائز چینج، 220، یہ دیکھیں سارے اولیویا کے ہی کلر ہیں، اب اس کے اوپر 220 لکھا ہوا ہے۔ یہ 4 نمبر ہے، آپ نے یہ اس میں لگانا ہے، 9 نمبر میں بھی 8 نمبر میں بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو اونلی سیپریٹ یوز نہیں کریں گے، یعنی اکیلے کو سنگل کو آپ یوز نہیں کریں گے، آپ ایڈ کر سکتے ہیں 9 نمبر میں، 7 نمبر میں، 8 نمبر میں، ٹھیک ہے۔ ان تینوں چاروں کلروں کا میں نے آپ کو بتا دیا، یہ کلر اچھے ہیں، سستے ہیں، آپ ان کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ 7 نمبر ہے، 7 نمبر بھی بڑا ہی پیارا کلر ہے، یہ دیکھیے، اس کا نام موقع کلر ہے، برگنڈی یہ میں نے آپ کو دکھا دیا، مہاگنی دکھا دیا اور لائٹ براؤن دکھا دیا۔ پھر اس کے بعد میرے پاس آتا ہے سب سے بیسٹ کلر جو ہوتا ہے وہ لوریل کا ہوتا ہے، اس سے بھی اگر آپ اچھا کلر کہنا چاہ رہے ہیں، میرے جو میں استعمال کرتی ہوں، جو میں یوز کرتی ہوں، وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، لیکن ابھی میرے پاس یہ لوریل کا 9.1 نمبر ہے، اور یہ بڑی ہی پیاری اور ایک شاندار شیڈ آتی ہے اس کے ساتھ، اگر آپ فیشن شیڈ میں جانا چاہتے ہیں، آپ کے بال چاہے جیسے بھی ہوں لیکن آپ کو 9.1 لگاتے ہیں تو آپ کی ایک بہترین سی لک آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے کوسٹلی جو کلر آ رہے ہیں اس ٹائم وہ یہی والے ہیں، 9.1۔ میں آپ کو اس کا زوم کر کے تھوڑا سا دکھا دیتی ہوں، ایش بلون، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے کبھی بھی فیشن شیڈ میں جانا ہو تو آپ ایش بلون میں جا سکتے ہیں، میں ہمیشہ ایش بلون یوز کرتی ہوں اپنے بالوں میں، لیکن وہ میرا آئیگورا میں ہوتا ہے، آئیگورا جو ہوتا ہے وہ بیسٹ کلر ہے مجھے اپنے بالوں پہ لگتا ہے جو کہ میں یوز کرتی ہوں۔ یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایش BLONDE، ٹھیک ہے، ایش بلون یہ نیچے لکھا ہے، ویری لائٹ، یعنی کہ آپ اگر اپنے بالوں کو لائٹ کلر دینا چاہ رہے ہیں فیشن شیڈ میں، لائٹ براؤن میں، تو تب آپ یہ 9.1 یوز کریں گے۔ اس میں 9 نمبر بھی آتا ہے، 9.2 بھی آتا ہے، باقی آپ اپنی پک دیکھ کے تو تھوڑا سا مینج کر لیا کریں، یا اگر آپ ڈارک کلر میں جانا چاہ رہے ہیں تب بھی وہاں پہ لکھا ہوتا ہے ڈارک بلون، تو آپ ڈارک میں چلے جائیں۔ اگر آپ نے اپنے بالوں کا نیچرل کلر لینا ہے، جو آپ کے بالوں کا نیچرل، ہمارے پاکستانی ایشین شیڈ ہوتے ہیں، تو آپ وہ بھی 6 کے لیول میں جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب 6 کا لیول کیا ہے میں آپ کو وہ بھی دکھا دیتی ہوں۔ یہ آ جاتا ہے میرے پاس کلر پرو کا، اچھا ان کا میں نے آپ کو بتا دیا، یہ سستے کلر ہیں، یہ سب سے کوسٹلی ہیں، یہ اچھے کلر ہیں، یعنی کہ یہ آپ کے بالوں کو ڈیمیج نہیں کرتے ہیں، اور یہ تو بالکل بھی نہیں کرتے، ٹھیک ہے، یہ آپ کے بالوں کو بالکل بھی ڈیمیج نہیں کرتا، بالوں کو اتنے ایکسپینسو کلر ہوتے ہیں، انہوں نے ہر چیز اس میں ایڈ کی ہوتی ہے۔ اچھا جی، یہ میرے پاس آ جاتا ہے کلر پرو کا، یہ دیکھیے گا، اس کا نمبر میں آپ کو چیک کروا دیتی ہوں، یہ 6 نمبر میں آ جاتا ہے، یہ دیکھیے، یہ بھی کلر بہت اچھا کلر ہے۔
आजकल ज़्यादातर सैलून पे ये वाले कलर्स यूज़ कर रहे हैं इस ब्रांड के, ठीक है। नेचुरल डार्क ब्लोंड ये 6 नंबर में आपको दिखा रही हूँ, ये 6.0। अगर आप नेचुरल अपने बालों में कलर यूज़ करते हैं, लगाते रहते हैं, तो आप इस कलर को भी ट्राई कर सकते हैं। जो नए नए अपने बालों में कलर लगाना चाह रहे हैं, जिनको पता नहीं है, तो वो ये शेड यूज़ कर सकते हैं, नेचुरल डार्क ब्लोंड, ठीक है। मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि मुझे पता चले आप फैशन शेड में जाना चाह रहे हैं, आपने डार्क ब्लोंड शेड लेनी है या फिर नेचुरल लेनी है, या फिर ज़्यादा फैशन शेड में जाना चाह रहे हैं या कम फैशन शेड में जाना चाह रहे हैं। अच्छा जी, मेरे पास आ जाता है इसके बाद क्यूने का टिंटा कलर, ये है 011। ये हम लोग यूज़ करते हैं जब हमने स्टिकिंग करनी हो, या फिर हम लोग ब्लीच बालों में लगाते हैं, पूरे बालों में ब्लीच लगाते हैं, तो उसके लिए इन कलरों की हमें ज़रूरत पड़ती है सलोन पे, ठीक है जी। इसके बाद नेक्स्ट मेरे पास आ जाता है 8.19, ये ब्लैक शेड में आ जाता है। ये भी बड़ा ही प्यारा सा कलर आ जाता है, इसकी बेस बड़ी प्यारी बनती है। अगर आप अपने बालों में स्टिकिंग करनी होती है, आप चाहे ग्रीन में, इलायची कलर में करवा लें, ऐश ग्रीन में, ऐश ब्लोंड में, या सिल्वर कलर में, कोई भी आपने करनी हो, तो उसके बाद जो बालों की बेस होती है वो हम 8.19 से करते हैं, ठीक है। ये हमारा अपना सेलोन का होता है, जो आप लोग खुद घर में नहीं कर सकते ये वाले, ठीक है। इसके बाद आ जाता है मेरे पास 7.3, ये क्यूने का कलर है ऐश ग्रीन में। ये ऐश ग्रीन कलर होता है जो हमारे बालों की बेस बहुत ही प्यारी बना देता है। आप इसको सिंगल भी यूज़ कर सकते हैं, तो आप इसमें 30 वॉल्यूम भी डाल सकते हैं, 20 वॉल्यूम भी डाल सकते हैं, और डाल के तो अपने बालों पर अप्लाई कर लेते हैं। अगर आपने 30 वॉल्यूम डालना है, 1 इंच छोड़ के लगाना है। अगर आपने 20 वॉल्यूम डालना है, तो फिर आप अपने बालों में इजीली लगा सकते हैं, जैसे कि बार बार मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया हुआ, ठीक है। इसमें आप अपने रूट्स को भी लगा सकते हैं बालों को, लेकिन अगर आपके बाल ग्रे हैं या दूसरे हैं, तो फिर आप ये थोड़ा सा सोच के लगाइएगा कि मुझे, आप उन्हें अपने बालों को ग्रे कवरेज भी देनी है, तो फिर साथ साथ ओलिविया का भी ऐड करना पड़ेगा। आज मैं आपको मेथड नहीं बता रही, ओनली मैं आपको सिर्फ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ मल्टी ब्रांड के कलरों की। ये भी आ गया है मेरे पास क्यूने का 8.21, ये भी कलर बड़ा है, स्टिकिंग के लिए बहुत अच्छा कलर है। ये देखिए 8 का लेवल आ गया है, तो फिर ये फैशन शेड आपको दे देगा। पहले हम अपने कस्टमर से, अपने क्लाइंट से पूछते हैं कि उनको कौन सा कलर चाहिए होता है, उसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि हमने इनको कौन सा कलर देना है। ये मेरे पास है 8.21, तो ये भी शेड बड़ी ही प्यारी है बेस बनाने के लिए। अच्छा जी, इसके बाद आ जाता है मेरे पास क्यूने का टिंटा कलर, ये देखिएगा 3011। जब हम शेड कार्ड यूज़ करते हैं, या फिर वो हमें अपना शेड कार्ड देते हैं क्यूने वाले, तो फिर वो हमें इन कलर्स की मदद से हम उनको स्टिकिंग करते हैं बालों की। 3011 शेड भी बड़ी प्यारी है स्टिकिंग में, ठीक है। ये स्टिकिंग के मैं आपको कलर दिखा रही हूँ, ये देखिए मैंने इसको ना इसको ओपन किया हुआ, एक हमने इसकी ट्यूब यूज़ कर ली है और बड़ी ही प्यारी शेड आई थी। मैं पिक्के वगैरह नहीं लगाती हूँ बालों की, तो शायद इसलिए आपको थोड़ी मुश्किल होती है समझने में, पर मेरी मजबूरी है, मैं हर किसी के बालों की पिक्के नहीं लगा सकती, ठीक है। अच्छा जी, ये आ गया मेरे पास 15.19। अगर मुझे कोई कह भी देता है मेरे बालों की लगा दें, तो मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं नहीं लगाती हूँ। बस ओनली हम लोग कलर बता देते हैं कि आप इस तरह से यूज़ कर लें। ये 15.19 ये भी स्टिकिंग का कलर है, बड़े ही प्यारे प्यारे शेडें इनकी आ जाती हैं। अगर आपके नीचे बालों की शेड कुछ और, तो फिर आप ऊपर जो स्टिकिंग पे हम लोग ब्लीच लगा के करते हैं स्टिकिंग, तो वो बड़ी प्यारी शेडें आती हैं इनकी। फिर इसके बाद आ जाता है मेरे पास 3017, ठीक है, 3017। ये कलरों के नाम हैं, इनकी प्राइस नहीं है, ठीक है। एक मुझे इंडिया की मेरी एक फ्रेंड है, उन्होंने मुझे कहा था कि प्लीज़ आप पंजाबी में एक वीडियो में कलर पे बना के दें,
तो मैं कोशिश करूंगी कि मैं उनको एक वीडियो पंजाबी पे बना कर दे दूंगी। ये हमारी हो गई है 2000, जो कि मेरा बहुत ही फेवरेट कलर है। जो अब जब हम अपने बालों में कलर लगाते हैं कोई सा भी, तो मैं उसमें ये कलर को ऐड कर लेती हूँ 2000 को, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है मेरे पास गार्नियर का 6.7, ये देखिएगा। इसकी कंप्लीट वीडियो मैंने डाली हुई है अपने बालों पे, और मैंने थोड़ा सा इसका मेथड भी बताया हुआ है, दिखाया हुआ है, कंप्लीट मैंने इसका रिव्यू दिया आपको, तो लाइव आप देख सकते हैं मेरी वीडियो को 6.7 जाके। आपने सर्च करना है गार्नियर 6.7, तो सबसे टॉप पे मेरी वीडियो ही आएगी। अच्छा जी, ये आ गया आगे मेरे पास 8.4, ये आइगोरा का है। ये लिख आइगोरा का सबसे बेस्ट शेड जो मैं आपको आज दिखा रही हूँ 8.4, और इसके साथ साथ 12, ठीक है। जैसे 8 के साथ इसके साथ इसकी इस तरह से शेड डली हुई है, ये क्या इसको ब्रैकेट में डलते हैं तो कोमा कह लें आप इसको, तो इस तरह से 12 लिखा होता है, 12 लिखा होता है, उसके बाद ये स्लैश आ जाता है, उसके बाद 2 लिखा होता है, 12 2, ठीक है। इसके दरमियान में इसी तरह से होता है। वो मेरे पास अभी नहीं थी तो मैं आपको दिखाना चाह रही थी वो भी। और आइगोरा का जो नंबर वन टॉप पे पूरी दुनिया पे जो आइगोरा का शेड यूज हो रहा है वो 12 2 है, ठीक है। बड़े बड़े ब्रांड पे, बड़े बड़े सैलून पे 12 2 शेड बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है, और 12 11 भी आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों शेडें एक सिल्वर में आ जाती है और एक लाइट ब्लोंड में आ जाती है, एश ब्लोंड में। उसका एश ब्लोंड है, मेरा जो पहला चैनल था आर्ट क्राफ्ट का, उस पर भी मैंने उसकी वीडियो डाली हुई है। अच्छा जी, ये आ जाता है इसके बाद आइगोरा का 6.1, ये वाला। ये लेडीज़ के लिए, जेंट्स के लिए एक बेहतरीन कलर है। इसमें फैशन शेड भी आ जाती है, अगर आप इसमें 30 वॉल्यूम ऐड करके लगाते हैं, अगर आपके बाल काले से आए हैं तो 30 वॉल्यूम लगाना है, 1 इंच छोड़ के आपको एक बेहतरीन कलर देगा ये वाला भी। और आप दुआएं देंगे कि ये वाली शेड बहुत ही प्यारी मैंने आपको बताई है, 6.1 आइगोरा की 6.1। ए इधर लिखा होगा डार्क ब्लोंड सैंडल, ठीक है। ये आपको शो करवा देती हूँ, डार्क ब्लोंड सैंडल लिखा हुआ है इसके ऊपर। अभी पता नहीं ये वीडियो में नजर आएगा कि नहीं आएगा। इधर से देखती हूँ, शायद इधर से आ जाए। चले, आप जब लेने जाएंगे तो आप वहीं पे पढ़ लीजिएगा। ये भी देख लें अगर इसका भी नजर आता है, 8.0। ये आइगोरा की बड़ी ही प्यारी प्यारी शेडें हैं जो आज मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। वैसे तो मैंने इनकी पहले भी वीडियो बनाई हुई है, लेकिन आज की वीडियो ज़रा स्पेशल थी इन कलर्स के बारे में, तो आप ये देख सकते हैं। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, जो नए देखने वाले हैं, तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप में बेल आइकन को प्रेस करें, ठीक है। जब आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो खुद खुद ही आपकी मर्ज़ी की वीडियो आप तक पहुंच जाती है जो कि आप मेरे चैनल पे देखना चाह रहे हैं। और अगर आप चाह रहे हैं कि ड्रेसिंग की ही मैं बनाती रहूं, तो फिर वो मैं आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, वो मैं बना दूँगी, ठीक है। ये क्यूने का सबसे अच्छा ब्लाउंडर है, अल्टीमेट ब्लाउंड, जो कि हम लोग ब्लीच के लिए यूज़ करते हैं, बालों को ब्लीच करने के लिए, स्टिकिंग करने के लिए। इसमें हमने हमेशा 40 वॉल्यूम ही डालना होता है, ठीक है। इसका मैं आपको शक्ल दिखा देती हूँ ब्लीच की, इस तरह से हम इसका वॉल्यूम की ये होता है, ये इस तरह पाउडर पाउडर सा होता है, ये बड़ा ही अच्छा, इसकी खुशबू भी बड़ी अच्छी होती है, ये पैकिंग भी इसकी बड़ी प्यारी है, और बालों को बहुत अच्छे से ये ब्लीच भी करता है। अल्लाह हाफिज़।